बर्ड्स को किस तरह से ओपन करते हैं आज हम लोग आपको खोल के दिखाएंगे। बर्ड्स के पहले ऊपर वाले ढक्कन को खोल लेना है इस तरह के पेचकस से मदद से, जिसका आगे में पतला हो। उसको आराम से धीरे से घुसाना है और उसको पीछे की तरफ ठेलना है तो ढक्कन खुल जाएगा। ढक्कन खुलने के बाद देखिए ढक्कन खुल गया। ढक्कन खुलने के बाद आपको नीचे यहाँ सामने में पेचकस घुसाना है और सामने की तरफ ठेल देना है, जिससे बर्ड्स आपका बाहर निकल जाएगा। फिर मैंने पहले खोल लिया था तो इसलिए आसानी से निकल गया। थोड़ा जोर लगाना पड़ेगा चारों तरफ डाल के, तो आराम से ओपन हो जाएगा। उसके बाद आप आराम से इसको रिपेयर कर सकते हैं। थैंक यू फॉर वीडियो।